Question number 7. There are 4 qualifying examinations to enter into Oxford University: RAT, BAT, SAT and PAT. An engineer cannot go to Oxford University through BAT or SAT. A CA, on the other hand, can go to the Oxford University through the RAT, BAT and PAT, but not the SAT. Further, there are 3 ways to become a CA, with foundation, inter and final. Find the ratio of number of ways in which an engineer can make it to Oxford University to the number of ways a CA can make it to the Oxford University. Now, अब अगर किसी भी स्टूडेंट को अगर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में एंटर करना है तो उसे ये चारों एग्ज़ाम्स देने की ज़रूरत है। वो कौन से 4 एग्ज़ाम है हमें दिया हुआ है? रैट, बैट, सैट और PAT पैट। ना अगर कोई इंजीनियर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में एंटर करना चाहता है तो उसे रैट और पैट ये दोनों एग्ज़ाम देने पड़ेंगे। बैट और सैट देने की ज़रूरत नहीं है, जैसा क्वेश्चन में लिखा हुआ है। इसकी लाइन ये है कि एन इंजीनियर कैन नॉट गो टू ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी थ्रू बैट एंड सेट। इन दोनों से वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी नहीं जा सकता, तो उसके पास कितने ऑप्शन लेफ्ट बचे? एक तो रैट, एक पैट, यानी उसके पास 2 चॉइसेस है। नाउ CA की बात करते हैं। तो CA ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में एंटर करने के लिए CA के पास कितनी चॉइसेस है? या तो वो रैट दे, बैट दे, सेट दे, पैट दे। उसके पास ये 1 2 3 4 चॉइसेस है। नाउ क्वेश्चन में दिया हुआ है ए CA on the other hand can go to the Oxford University through the RAT, ये रहा रैट, बैट, पैट, बट नॉट थ्रू दी सेट, यानी कि SAT देने की उसे ज़रूरत नहीं है। तो कितनी चॉइसेस है CA वाला अगर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में एंटर करे? 3। नाउ क्वेश्चन में दिया गया है फाइंड द रेशियो ऑफ द नंबर ऑफ वेज इन विच एन इंजीनियर कैन मेक इट टू द ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी टू द नंबर ऑफ वेज अ CA कैन मेक इट टू द ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी। नाउ इन दोनों का रेशियो निकालना है। तो इंजीनियर अगर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में एंटर करे तो उसके पास कितनी चॉइसेस है? 2। और अगर CA ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में एंटर करे तो उसके पास कितनी चॉइसेस बची थी? 3। तो आंसर है 2:3। ये हो गया हमारा आंसर नंबर B।